क्या आप भी ईयरबड यूज़ कर रहे हैं? अगर यूज़ कर रहे हैं तो चेक कीजिए कि आपके ईयरबड में एक में आवाज़ कम और एक में ज़्यादा तो नहीं आ रही है। अगर आप भी इस समस्या का सामना कर रहे हैं तो इसे 2 मिनट में ठीक कीजिए। इसके लिए आप पहले सेटिंग खोलिए, सेटिंग खोलने के बाद आप एडिशनल सेटिंग में जाइए, एडिशनल सेटिंग में जाने के बाद आप एक्सेसिबिलिटी में जाइए, उसके बाद आप हियरिंग ऑप्शन चूज़ कीजिए। हियरिंग ऑप्शन चूज़ करने के बाद आप चैनल वॉल्यूम बैलेंसिंग पॉइंट को बीच में सेट कीजिए। अगर यह लेफ्ट में ज़्यादा सेट हुआ तो राइट में ज़्यादा आवाज़ आएगी और यह राइट में ज़्यादा सेट हुआ तो लेफ्ट में ज़्यादा आवाज़ आएगी। इस तरह के काम की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।